A very good morning, all of you. We were on chapter number one of microeconomics, and yesterday we have started the most interesting topic of this chapter, that is production possibility curve. Right? We have discussed the meaning of PPC and also the assumptions of PPC. In case anyone is having any doubt, you can ask me. Any confusion up to this part, the meaning and assumptions of production possibility curve, or we can say production possibility frontier. No, all right, have a look then. We have completed the assumptions of PPC and the meaning, in which we have discussed that it is a graphical representation of all possible combinations of two goods that can be produced with given resources and technology. And then we have discussed that for drawing PPC, we have to make some assumptions. Number one is, we are assuming that resources and technology will remain constant. Number two is, we are assuming that only two goods can be produced with given resources. Number three, all our resources will be fully and efficiently utilized. Number four, our resources are not equally efficient in production of all the goods. Sare goods resources nahi bana payenge acche se. These are the assumptions that we have completed. Falguni, want to ask something? Yes, beta, you can unmute and speak. मैम, वो आपने assumptions जो भेजे थे ना notes में, हाँ जी मैम, उसमें लिखा हुआ है कि जो वो assumptions में कि resources are given and remains fixed and technology is given and remains constant, तो मैम fixed और constant तो same ही हुए ना? हाँ बेटा, same ही है, words को थोड़ा सा change कर दिया है, notes में थोड़ी सी creativity add on कर दी गई है. गिवन का मतलब और फिक्स का मतलब या कांस्टेंट का मतलब सेम ही रहेगा. ठीक है, ओके मैम. ओके, आगे देखिए. नाउ टुडे वी हैव टू गो विद द टेबल एंड डायग्राम ऑफ प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व. बिफोर दैट जस्ट हैव अ लुक. आई हैव मेंशन्ड यस्टरडे दैट पीपीसी इज अ डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व एज वेल एज इट इज अ कॉनकेव कर्व. राइट, हमने इसको पढ़ा था, हम रीजन पढ़ रहे थे कोई भी कर्व डाउनवर्ड स्लोपिंग क्यों होता है. व्हेन द relation between the variable on x-axis and y-axis is negative, it means both the variables move in opposite direction, then the curve will be downward sloping. Aur PPC ke case mein bilkul aisa hi hai. If we want to increase the production of good x, we will have to decrease the production of good y. That's why production possibility curve is a downward sloping curve. And koi bhi curve concave curve hota hai, ye important hai, ye bahut different hai. Have a look. Our PPC will be drawn like this. It is a concave curve. A curve which is concave from the origin. Aisa kyun hota hai? Aisa hota hai economics mein. Wait for a second. Yugansh, do you want to ask something? Ma'am, concave isliye hota hai kyunki wo jo margin opportunity cost hai wo increase ho jati hai. बिल्कुल, कॉनकेव इसलिए होता है क्योंकि मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट इंक्रीजिंग होती है. बट अभी सबको समझना पड़ेगा कि मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट होती क्या है. सो जस्ट हैव अ लुक. मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट से भी पहले हम बात करते हैं किसी भी कर्व का स्लोप. पूरी इकोनॉमिक्स में यू हैव टू कीप इट इन माइंड कि स्लोप कैलकुलेट करते हैं डेल्टा वाई अपॉन डेल्टा एक्स से. डेल्टा वाई अपॉन डेल्टा एक्स से हम कैलकुलेट करते हैं, यानी वाई एक्सिस पे जो वेरिएबल लिया है उसका चेंज अपॉन एक्स एक्सिस वाले वेरिएबल का चेंज. इट मींस वी कैन से गेन सैक्रिफाइस अपॉन गेन. हमें क्या लेना है? हमें लेना है सैक्रिफाइस ऑफ वन कमोडिटी फॉर गेनिंग अनदर कमोडिटी. इफ वी वॉन्ट टू इंक्रीज गुड एक्स, वी विल हैव टू गिव अप गुड वाई. तो हमें देखना है कि हम कितनी यूनिट्स वाई की सेक्रीफाइस करेंगे in order to produce one more unit of good x. इससे हमारे पास आएगा curve का slope. अगर ये slope increasing है तो हमारा curve concave बनेगा. Slope decreasing और constant के भी curves है हमारे syllabus में, but अभी हमें discuss नहीं करने, अभी हमें सिर्फ PPC की बात करनी है. Slope increasing का क्या मतलब है? मैंने कहा slope का increasing होना. इस increasing होने का मतलब क्या है? इसका meaning है every time for gaining good x, ध्यान से सुना, every time for gaining good x, we have to give up more and more units of good y. More and more units of good y.
हर बार एक्स का प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए हमें वाई की ज्यादा से ज्यादा यूनिट सेक्रीफाइस करनी पड़ती है, और ज्यादा से ज्यादा सेक्रीफाइस करनी पड़ती है, क्यों करनी पड़ती है वो अभी समझेंगे विद द हेल्प ऑफ एग्जांपल। पहले आप इस सेंटेंस को अपने माइंड में फिक्स कर लीजिए, एवरी टाइम फॉर गेनिंग एडिशनल यूनिट ऑफ गुड एक्स वी हैव टू गिव अप मोर एंड मोर यूनिट्स ऑफ गुड वाई। एक्स का एडिशनल आउटपुट बनाने के लिए हमेशा हमें वाई की हर बार पहले से ज्यादा सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। कैसे करना पड़ेगा, एक टेबल देखिए और फिर उसका लॉजिक समझते हैं कि ऐसा क्यों करना पड़ेगा। हैव अ लुक, आपके सामने मैं टेबल ड्रॉ कर रही हूँ, यही टेबल आपको पीपीसी के लिए बनानी है। माइक्रो में बहुत सारी टेबल्स आपको याद करनी पड़ेगी अलग अलग चैप्टर्स को लेके। यहां लिखेंगे हम कॉम्बिनेशन, यहां लिखेंगे गुड एक्स, यहां लिखेंगे गुड वाई। इज इट ओके? कॉम्बिनेशन गुड एक्स गुड वाई, नोट डाउन करते जाइए साथ साथ में। हम बुक वाली टेबल नहीं ले रहे, हम डिफरेंट टेबल को यूज कर रहे हैं। नाउ हैव अ लुक, कॉम्बिनेशन वाली साइड आप लिख दीजिए ए से ई तक, ए बी सी डी एंड ई। एक्स को हमेशा हमें वन वन यूनिट से इंक्रीज करना है। दिस इज द रूल ऑफ इकोनॉमिक्स कि आप जिस वेरिएबल को इंक्रीज करते हैं उसको एक एक यूनिट से इंक्रीज करते हैं। तो एक्स की साइड पे आप मेंशन कीजिए 0, 1, 2, 3, 4, 0, 1, 2, 3, 4, 5 तक लिख लीजिए। कॉम्बिनेशन एफ तक कर दीजिए और इसको 5 तक नोट डाउन कर लीजिए। नाउ हैव अ लुक, वाई की साइड क्या करना है। पहली बात ये क्लियर रखिएगा माइंड में कि अगर हम एक्स को इंक्रीज कर रहे हैं वी विल हैव टू डिक्रीज वाई, है ना। हमें डिक्रीज करना किस तरीके से, सबसे पहले सपोज वी वर एबल टू प्रोड्यूस 15 यूनिट्स ऑफ गुड वाई, हम एक्स बना ही नहीं रहे थे और हम वाई की कितनी यूनिट्स बना रहे थे, 15 यूनिट्स। अब अगर मुझे वाई की जगह एक्स बनाना है तो डेफिनेटली मुझे क्या करना पड़ेगा, इसका सेक्रीफाइस। आप थोड़ा सा चेंज कीजिए, इसको 4 तक ही लिखिए क्योंकि हमारी स्क्रीन पे प्रॉपर विजिबल नहीं होगा, फिर आप कंफ्यूज होंगे। आप इसको 4 तक लिखिए, यहाँ नोट डाउन कीजिए 10। सपोज इनिशियली आई वॉज मेकिंग 10 यूनिट्स ऑफ गुड वाई एंड 0 यूनिट ऑफ गुड एक्स। नाउ इफ आई नीड टू इंक्रीज द प्रोडक्शन ऑफ गुड एक्स, मुझे वाई का सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। मैंने एक्स की एक यूनिट के लिए वाई की एक यूनिट का सेक्रीफाइस कर दिया, 10 से 9 कर दिया वाई को। बट मेरा रिसोर्स गुड वाई में एक्सपर्ट हुआ हुआ है, हमने पढ़ा था अगर मैं लैंड पे वीट का प्रोडक्शन कर रही हूँ तो मेरी लैंड को वीट की हैबिट हो गई है, वीट प्रोड्यूस करने के लिए मेरी लैंड हैबिचुअल हो गई। ऐसे में वो उतना अच्छा आउटपुट राइस का नहीं दे पाएगी। इफ आई एम टीचिंग इकोनॉमिक्स और मुझे अचानक से कह दिया जाए हिस्ट्री पढ़ानी, हो सकता है मैं हिस्ट्री पढ़ा तो पाऊं बट जितना मुझे टाइम इकोनॉमिक्स के लिए लगता है उससे ज्यादा टाइम मुझे हिस्ट्री को देना पड़ सकता है, ये हमारी लाइफ का फैक्ट है। तो मुझे हर बार हिस्ट्री का एक एडिशनल चैप्टर पढ़ाने के लिए इकोनॉमिक्स का मोर एंड मोर सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, तभी जाके मैं हिस्ट्री वाला टाइम जो है वो अपने लिए सेट कर पाऊंगी। तो 9 के बाद आप जब सेकेंड यूनिट एक्स की बनाना चाहोगे तो आपको 2 यूनिट्स का सेक्रीफाइस करना है। अभी मैंने 1 यूनिट का सेक्रीफाइस किया, दिस टाइम आई हैव टू सेक्रीफाइस 2 यूनिट्स। और आगे आ जाइए, आपको 3 यूनिट्स का सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, मोर एंड मोर। एक और लेवल आगे बढ़ जीजिए तो हो सकता है आपको 4 यूनिट सेक्रीफाइस करनी पड़े। ये पीपीसी की टेबल है जहां पे यू हैव इंक्रीज्ड गुड एक्स बाय 1-1 यूनिट्स बट यू आर गिविंग अप गुड वाई बाय 1 यूनिट देन 2 देन 3 देन 4। इट मींस मोर एंड मोर सेक्रीफाइस ऑफ गुड वाई इन ऑर्डर टू ऑब्टेन 1 एडिशनल यूनिट ऑफ गुड एक्स। इस टेबल में किसी को कोई डाउट है तो बताइए। 10 से स्टार्ट किया, पहले 1 का सेक्रीफाइस किया, फिर 2 का सेक्रीफाइस किया, फिर 3 का किया और लास्ट में 4 का कर दिया। अब आगे बढ़ ही नहीं सकते क्योंकि आपने इसका प्रोडक्शन 0 कर दिया है। अब आप एक्स का प्रोडक्शन और नहीं बढ़ा सकते क्योंकि आपके पास रिसोर्सेस कैसे हैं, गिवन है, कॉन्स्टेंट है, यू कांट चेंज द रिसोर्सेस, राइट। अब देखिए मैं इसी के साइड में आपको स्लोप बनाना सिखाती हूँ, स्लोप कैलकुलेट करना सिखाते हैं। स्लोप का फॉर्मूला अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया, डेल्टा वाई अपॉन डेल्टा एक्स, वाई एक्सिस में आने वाला चेंज अपॉन एक्स के वेरिएबल में आने वाला चेंज, फर्स्ट पे डैश रहता है हमेशा। नाउ कैन एनीवन टेल मी वाई एक्सिस में कितना चेंज आ रहा है, वाई वेरिएबल में कितना चेंज आ रहा है, कितनी यूनिट्स का,
हाउ मेनी यूनिट्स? वन यूनिट क्लियरली विजिबल है, एक ही तो यूनिट चेंज हुई है बट माइनस का वन है. और एक्स में कितना चेंज आ रहा है, इधर भी वन का आ रहा है, तो माइनस वन अपॉन प्लस वन यहाँ आ जाएगा आपका. वैसे हम इसको रेशियो के फॉर्म में लिख देते हैं, माइनस के साइन को इग्नोर करते हुए मैंने लिख दिया वन रेशियो वन, यानी एक्स की एक यूनिट के लिए मुझे वाई का कितना सेक्रीफाइस करना पड़ा, वन यूनिट का. सेकेंड पे आइए, यहाँ वाई में कितना चेंज आ रहा है, गजल कैन यू टेल मी वाई में कितना चेंज आ रहा है? मैम वाई में ना टू यूनिट्स का चेंज आ रहा है, यूनिट का चेंज आ रहा है. और एक्स में यस जानवी, एक्स में कितना चेंज आ रहा है? मैम वन वन. तो हमारा नेक्स्ट स्लोप की जगह हम क्या लिखेंगे, टू इज टू वन, टू रेशियो वन लिख देंगे. फिर आगे आ जाए तो थ्री का चेंज आ रहा है, तो हम लिख देंगे थ्री इज टू वन, फिर फोर इज टू वन, यानी ये स्लोप इंक्रीज हो रहा है, ये स्लोप कंटिन्यूअसली क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, जिसकी वजह से पीपीसी होता है कॉनकेव टू द ओरिजिन. अब हमने टेबल तो बना ली, हम इसका ग्राफ बना के देखते हैं. हैव अ लुक, मैं व्हाइट बोर्ड शेयर करके बना रही हूँ, ज्यादा बेटर रहेगा आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए. देखें जरा ध्यान से, टेबल आप सबने नोट की हुई होगी राइट, मैं यहाँ पे डायरेक्ट ग्राफ बना रही हूँ, आप भी बनाइए साथ साथ में. Here I will be taking good x and here I will be taking good y. Good y का scale अगर हम लें तो हमने highest 10 units लिए, तो मैं 2-2 का scale ले लेती हूँ, equal gap रख के, equal gap रख के आप 2-2 का scale ले लीजिए, 2, 4, 6, 8, 10, 2, 4, 6, 8, 10. X की side हमने केवल 4 unit बनाई है, only 4, तो हम scale ले लेते हैं 1, 2, for once I'm lowering down all your hands. 1, 2, 3 and 4. Equal gap लेना है आपको, gap unequal करते ही गलती हो जाएगी. एक बार दोबारा x का ले लेते हो, थोड़ा सा gap unequal लग रहा था. 1, 2, 3 and 4. आपने ये ले लिया है x, good. अब देखिए पहला कॉम्बिनेशन आपका था x की 0 यूनिट और y की 10 यूनिट्स, सेकंड था x की 1 यूनिट y की 9 यूनिट्स, थर्ड था 2 यूनिट्स ऑफ x एंड 7 यूनिट्स ऑफ y, फोर्थ वाज 3 यूनिट्स ऑफ x एंड 4 यूनिट्स ऑफ y एंड नेक्स्ट 4 ऑफ x एंड 0 ऑफ y. इनकी प्लॉटिंग स्टार्ट करते हैं, कहीं भी कंफ्यूजन आए तो पूछ लेना. नंबर वन, ये स्केल मैंने लिखे नहीं है, ये आपको अंडरस्टूड होंगे बेटा, 2, 4, 6, 8, 10 है, तो 0 ऑफ x एंड 10 ऑफ y हमारा पॉइंट यहाँ आ जाएगा. नंबर टू, 1 ऑफ x एंड 9 ऑफ y, 9 इन दोनों के बीच में और x का 1, तो ये मेरा सेकेंड पॉइंट आ गया, मैंने यहाँ पे लिख दिया. नंबर थ्री, 2 ऑफ x एंड 7 ऑफ y, ये मेरा 6 था और ये 8 था, तो 7 इन दोनों के बीच में आएगा और x का 2 यहाँ आएगा, तो 2 ऑफ x एंड 7 ऑफ y, मैंने इसके यहाँ डॉट लगा दिया. नेक्स्ट, 3 ऑफ x एंड 4 ऑफ y, x का 3 ये रहा, y का 4 ये रहा, तो मैं इन दोनों के यहाँ डॉट लगा देती हूँ, ये रहा मेरा डॉट. नेक्स्ट, 4 ऑफ x एंड 0 ऑफ y, x का 4 ये रहा, y का 0 ये रहा. जब आप इन पॉइंट्स को कंबाइन करेंगे तो आपको मिलेगा एक ऐसा कर्व जो डाउनवर्ड स्लोपिंग भी है और कॉनकेव भी है. आप प्रॉपर इसको ड्रॉ करेंगे तो ये इस तरीके का आएगा, हैव अ लुक, ऐसा कॉनकेव कर्व आएगा आपके सामने. तो हमें क्या पता चला कि पीपीसी कॉनकेव है. मैं एक बार लाइंस ड्रॉ कर रही हूँ, आप देखिए येलो मार्कर से जो मैं ड्रॉ कर रही हूँ उसको ऑब्जर्व करना है, येलो मार्कर वाला ऑब्जर्व करना है, ठीक है, हैव अ लुक प्रॉपरली. ये मेरा नंबर वन, लेवल ये नंबर टू, ये नंबर थ्री. क्या आप ऑब्जर्व कर सकते हो, एवरी टाइम फॉर इंक्रीजिंग वन यूनिट ऑफ गुड एक्स अ प्रोड्यूसर नीड टू गिव अप मोर एंड मोर यूनिट्स ऑफ गुड वाई. हर बार ये जो रेशियो है, ये जो सेक्रीफाइस है वाई का, ये इंक्रीज होता जा रहा है. ऑब्जर्व कर पा रहे हैं हम इसको स्क्रीन पे,
तो यही पीपीसी का कंसेप्ट है और यही अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का कंसेप्ट है जो आगे आएगा। अभी हमने बेसिक पीपीसी की टेबल और पीपीसी का डायग्राम बनाना सीखा। अगर किसी स्टूडेंट को लग रहा है कि मुझसे टेबल और डायग्राम नहीं बन पाएंगे, मुझे समझ में नहीं आया, तो यू कैन रेज योर हैंड एंड आस्क मी। और अगर आपको लग रहा है कि आपको समझ में आ गया तो मुझे थम्स अप देके बता दीजिए। पहले तो वो बता दीजिए जिस जिसको समझ में आ गया, गिव मी अ थम्स अप एंड शो मी दैट यू आर क्लियर विद दिस। ओके दैट्स ग्रेट। चलिए अब वो बच्चे हैंड रेज कर सकते हैं जिनको समझ में नहीं आया है, मैं एक बार री एक्सप्लेन कर दूंगी। ओके करण को नहीं समझ में आया, बताइए करण कहाँ से रिपीट करना है। मैम मेरे को ये चीज तो समझ आ गई ग्राफ पर, मैम मेरे को ये नंबर समझ नहीं है मैम, जैसे 0 और 10 है और मैम 1 और 9 है, तो मैम 2 और 8 होना चाहिए ना, मैम 7 क्यों करा और मैम आगे भी 3 4। बिल्कुल सुनिए मेरी बात, 2 और 8 होता इसका मतलब मुझे गुड एक्स की एक एडिशनल यूनिट बनाने के लिए गुड वाई की 1 ही यूनिट सेक्रीफाइस करनी पड़ी है, लेकिन ये रियलिटी नहीं है। अभी मैंने आपको एग्जांपल दिया ना, अच्छा आप बताइए अगर आपको मैं 2 सब्जेक्ट देती हूँ मैथमेटिक्स और आप कॉमर्स की स्टूडेंट है तो बिजनेस स्टडीज, आपको कौन सा ज्यादा इजी लगता है? बिजनेस स्टडीज। बिजनेस स्टडीज चलिए। अब मैं आपको कहती हूँ कि बेटा आप 1 आवर में बिजनेस स्टडीज का एक चैप्टर कर सकते हो, आप क्या करते हो डेली 4 आवर्स बिजनेस ही लेके बैठते हो। यानी सबसे पहले आपने क्या किया, इधर स्क्रीन पे देखना मैं आपके लिए जो ड्रॉ कर रही हूँ। सबसे पहले आप 4 आवर्स पढ़ाई कर रहे थे, आप मैथ्स का 0 कंसेप्ट रेडी कर पा रहे थे और आप बिजनेस के 10 कंसेप्ट पढ़ लेते थे। कंसेप्ट की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है। अब आपको मैथ्स का एक टॉपिक करना था, आपने क्या सोचा मैथ्स का एक टॉपिक मैं कितनी देर में कर सकता हूँ, जितनी देर में मैं इको का एक टॉपिक कर लेता था। तो आपने इको का सेक्रीफाइस 1 से ही किया, यानी 9 टॉपिक किए इको के और मैथ्स का एक। क्या ऐसा इजीली हो जाएगा क्या? सॉरी हम बिजनेस पे थे, इको पे नहीं थे। बताइए करण मुझे क्या ये पॉसिबल है कि बिजनेस मुझे इजी लगती है तो उसका एक टॉपिक जितनी देर में करती हूँ उतनी ही देर में मैथ्स का एक टॉपिक हो जाएगा? नहीं मैम ऐसा नहीं हो पाएगा। होगा ना, तो नेक्स्ट टाइम जब मुझे मैथ्स का एक और टॉपिक करना था तो मैंने इको बिजनेस के टॉपिक्स का सेक्रीफाइस पहले से थोड़ा सा ज्यादा किया। इज इट ओके? यस मैम ओके। आई हैव सेक्रीफाइस 2 टॉपिक्स फॉर 1 more topic ऑफ मैथ्स। अब जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे मैथ्स तो टफ होती जाएगी, तो अगली बार मुझे और ज्यादा सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, उससे अगली बार और ज्यादा करना पड़ेगा। इज इट ओके? यस मैम। Anyone else? Any doubt? If yes, you can ask me. Confusion के साथ आगे नहीं बढ़ना है क्योंकि नया subject है। आप अगर confusion के साथ आगे बढ़ेंगे तो काम नहीं हो पाएगा। तो आपको confusion के साथ continue नहीं करना है किसी भी topic को। अभी तक what we have covered? Number 1, meaning of PPC. क्या है? A graphical representation of all possible combination. कितने goods लिए? Only 2 goods. किस पे बनाया? एक ग्राफ पे बना दिया हमने। नंबर 2 वी हैव डन विद द अजम्पशंस। नंबर 3 टेबल हमने कर लिया है और उसका ग्राफ बनाना सीख लिया। यस फाल्गुनी यू कैन अनम्यूट एंड स्पीक। मैम पीपीसी के अंदर सिर्फ डाउनवर्ड ग्राफ बनता है? हाँ बेटा पीपीसी के अंदर सिर्फ डाउनवर्ड, क्योंकि अगर मेरे पास टाइम लिमिटेड है तो इट इज नॉट पॉसिबल कि मैं बिजनेस के भी टॉपिक्स बढ़ाती जाऊं और मैथ्स के भी बढ़ा दूं। दोनों गुड्स को इंक्रीज करना पॉसिबल नहीं है ना, इसलिए पीपीसी सिर्फ डाउनवर्ड होता है। इज इट ओके? ऑलराइट आगे बढ़ते हैं। नाउ द मोस्ट इंपॉर्टेंट 3 मार्क क्वेश्चन, प्रॉपर्टीज ऑफ पीपीसी। प्रॉपर्टीज अपॉर्चुनिटी कॉस्ट या एमओसी हम रुक के पढ़ेंगे, हम पढ़ रहे हैं प्रॉपर्टीज ऑफ पीपीसी। क्या प्रॉपर्टीज है, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है पीपीसी के? Only 2 points are there. सिर्फ कितने points है? 2 points. लेकिन reason आपको एकदम correct लिखना होगा. Property number 1, PPC is a downward sloping curve. PPC कैसा है? Downward sloping है. क्या लिखना है इसके अंदर आपको? PPC curve is a downward sloping curve because there is a negative relation between the units of good y and good x. Every time for increasing the production of good X, we have to sacrifice some units of good Y. ध्यान से मेरी बात सुनिएगा। हमारे पास knowledge अब थोड़ा सा ज्यादा है,
हमें पता है दैट एवरी टाइम फॉर इंक्रीजिंग द प्रोडक्शन ऑफ गुड एक्स वी हैव टू गिव अप मोर एंड मोर यूनिट्स ऑफ गुड वाई, बट यहाँ डाउनवर्ड स्लोपिंग वाले पॉइंट में आपको वो मोर एंड मोर मेंशन करना जरूरी नहीं है. यहाँ आपको सिर्फ क्या मेंशन करना है कि एवरी टाइम व्हेन अ प्रोड्यूसर वांट टू इंक्रीज द प्रोडक्शन ऑफ वन गुड ही हैज टू गिव अप सम यूनिट्स ऑफ सेकेंड गुड. हमेशा जब वो एक गुड का प्रोडक्शन बढ़ाना चाहेगा उसको सेकेंड गुड का प्रोडक्शन कम करना पड़ेगा. यू हैव टू मेंशन ओनली दिस मच. ठीक है, आगे देखिए. क्यों करना पड़ेगा? क्योंकि रिसोर्स गिवन है. अगर रिसोर्स गिवन नहीं होते तो दोनों का प्रोडक्शन एक साथ पॉसिबल हो पाता. नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए, पीपीसी इज कॉनकेव. सेकेंड प्रॉपर्टी क्या है कि पीपीसी कॉनकेव है. किससे? ओरिजिन से. ओरिजिन से पीपीसी कॉनकेव है. कॉनकेव क्यों होता है? कोई भी कर्व, अभी हमने डिस्कस किया, जब किसी कर्व का स्लोप इंक्रीजिंग हो तो आप क्या लिखेंगे इसके अंदर? ड्यू टू द इंक्रीजिंग स्लोप प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व इज कॉनकेव टू द ओरिजिन. और इसके अंदर क्या लिखना है? इट मींस एवरी टाइम फॉर इंक्रीजिंग द प्रोडक्शन ऑफ गुड एक्स प्रोड्यूसर हैव टू गिव अप मोर एंड मोर यूनिट्स ऑफ गुड वाई. यहां आपको मेंशन करना पड़ेगा. कॉनकेव वाले टाइम आपको मेंशन करना है कि हमेशा एक्स की एक एडिशनल यूनिट बनाने के लिए, एन एडिशनल यूनिट ऑफ गुड एक्स, उसके लिए आपको वाई की मोर एंड मोर यूनिट्स को सेक्रीफाइस करना पड़ेगा. जब तक सेक्रीफाइस नहीं करेंगे तब तक काम नहीं चलेगा. एनी वन, एनी डाउट? चलिए मुझे कौन बता रहा है वाई पीपीसी इज डाउनवर्ड स्लोपिंग एंड नंबर टू वाई पीपीसी इज कॉनकेव टू द ओरिजिन? रेज योर हैंड्स, बी क्विक, गिव इट अ ट्राई. जो बच्चे लेट आए हैं बेटा, आपका क्लास में आना तभी फ्रूटफुल होगा जब आप टाइम पे ज्वाइन करेंगे. थोड़ा सा मैनेज किया कीजिए. यस, जानवी विल टेल मी वाई पीपीसी इज डाउनवर्ड स्लोपिंग एंड पंकज विल टेल अस वाई पीपीसी इज कॉनकेव. यस जानवी. मैम, पीपीसी इज डाउनवर्ड स्लोपिंग बिकॉज देयर इज नेगेटिव रिलेशन बिटवीन एक्स गुड्स एंड वाई गुड्स. इट मींस the x go, we have to sacrifice y goods to produce more x goods. Yes, very good. It means more of x is possible only by reducing the units of good y. हमें y को sacrifice करना ही पड़ेगा in order to increase the production of good x. बस इतना ही लिखना है downward sloping में. आपको इसके अलावा और कोई भी बात mention नहीं करनी है. Okay, next one. चलिए अब हमें पंकज बताएंगे वाई पीपीसी इज कॉनकेव टू द ओरिजिन. यस पंकज, आई एम अनम्यूटिंग यू, गिव मी अ सेकेंड. यस बेटा. मैम, पीपीसी इज कॉनकेव बिकॉज देयर इज नेगेटिव रिलेशनशिप बिटवीन गुड एक्स एंड गुड वाई बिकॉज दैट्स व्हाई वी हैव इंक्रीजिंग स्लोप. You have mixed the points. PPC is concave because negative relation you need not to mention here. You have to mention because. चलिए कौन mention कर रहा है? मैं नहीं mention करूँ तो आप में से who will mention? Yes, Falguni will tell us. Yes, Falguni. Ma'am, because ma'am, PPC is concave from the origin because we need to sacrifice more and more units of y to get the one unit of x. Yes, PPC is concave because the sacrificing rate is greater, right? Because of increasing slope means we have to give up more and more units of good y for every additional unit of good x. आपकी बुक में ये यहाँ दिया हुआ है. आपके लिए मैंने बुक ओपन कर दी है. पेज नंबर 1.12 पे देखिए, ये लास्ट में आपको गिवन है कैरेक्टरिस्टिक्स और प्रॉपर्टीज ऑफ पीपीएफ. ये हमने अभी कवर किया है. स्लोप्स डाउनवर्ड क्यों? क्योंकि नेगेटिव रिलेशन है. एंड कॉनकेव क्यों है? क्योंकि इंक्रीजिंग एमआरटी है. अब यहाँ पे लिखा हुआ होगा एमआरटी, ये क्या होता है ये हम अभी समझेंगे. ठीक है, आगे देखिए. हमने ये पढ़ लिया है, ये डायग्राम आपकी बुक का, और चार्ट हमने दूसरा यूज किया था. आप ये वाला भी एक बार देख लीजिएगा, इसमें भी सेम एक्टिविटी हो रही है. हैव अ लुक क्या किया गया है. एवरी टाइम
for increasing the production of good x, they are sacrificing less, more and more units of good y. पहले ये बटर यहाँ पे गुड एक्स है और गन्स यहाँ पे गुड वाई है, ये याद रखना. बटर क्या है? गुड एक्स और गन्स गुड वाई. गुड एक्स की हम 1-1 यूनिट इंक्रीज कर रहे हैं, गुड वाई का सेक्रीफाइस मोर एंड मोर हो रहा है. इनिशियली 1 यूनिट सेक्रीफाइस, देन 2 यूनिट्स, देन 3, देन 4, देन 5 एंड देन 6. ये सेक्रीफाइसिंग रेट बढ़ता जा रहा है. तो टेबल को हमें रट्टाफिकेशन नहीं करना है, हमें तो लॉजिक लगाना है. राइट, लॉजिक लगा के हम इसको अच्छे से सॉल्व कर पाएंगे. वरुण, डू यू वॉन्ट टू आस्क समथिंग? वरुण स्वामी, डू यू वॉन्ट टू आस्क समथिंग? नो. ऑल राइट देन, हैव अ लुक. अब हमने ये जो डेल्टा वाई और डेल्टा एक्स का रेशियो निकाला था, ये एमआरटी है, मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन. इसका क्या मीनिंग होता है? इसका मतलब होता है द रेट, ध्यान से सुनना मेरी बात, मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन इज द रेट एट विच प्रोड्यूसर हैव टू सेक्रीफाइस गुड वाई फॉर एवरी एडिशनल यूनिट ऑफ गुड एक्स. क्या बोला मैंने? मैंने बोला एमआरटी क्या है, ये एक रेट है. कौन सी रेट? जिसपे प्रोड्यूसर को गुड वाई का सेक्रीफाइस करना पड़ेगा फॉर गेनिंग 1 मोर यूनिट ऑफ गुड एक्स. गुड एक्स की एक एक यूनिट को बढ़ाने के लिए मुझे गुड वाई का जितना जितना सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, उस सेक्रीफाइसिंग रेट को कहते हैं मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन, एंड दिस इज द स्लोप ऑफ पीपीसी. निकाला कैसे? गुड डेल्टा वाई अपॉन डेल्टा एक्स. यहाँ जो गेन हो रहा है वो होता है गुड एक्स, और जो सेक्रीफाइस हो रहा होता है वो होता है गुड वाई. तो आप देखिए फर्स्ट पे डैश. क्या आप सबको ये समझ में आ गया जो लिख के दिया हुआ है? डेल्टा वाई 1, डेल्टा एक्स 1, 1:1. नंबर 1 पे हमने क्या लिख दिया? 1:1. फिर वाई का सेक्रीफाइस कितना हो रहा है? 2 यूनिट्स, और एक्स का 1, तो 2:1. देन 3:1, 4:1, 5:1, 6:1. यानी ये जो रेट है ये इंक्रीज हो रही है, यानी पीपीसी कैसा रहेगा? कॉनकेव. अब एमओसी क्या है? एमओसी क्या होता है? अपॉर्चुनिटी कॉस्ट तो आप सबको पता है. एक ऑप्शन को चुनने के लिए जो ऑप्शन आप सेक्रीफाइस करते हो, दैट इज अपॉर्चुनिटी कॉस्ट. सो हियर फॉर प्रोड्यूसिंग बटर्स आई एम सेक्रीफाइसिंग गन्स, राइट? मार्जिनल वर्ड का मतलब होता है एडिशनल, एडिशनल सेक्रीफाइस. नाउ हैव अ लुक. फॉर प्रोड्यूसिंग 1 बटर, व्हाट आई हैव सेक्रीफाइस्ड? 1 यूनिट ऑफ गन. For producing 2 units of butters, what I have sacrificed? 2 units of guns. 2 का sacrifice किया ना, पहले 20 बना रहे थे, अब 18. फिर third unit बनाने के लिए क्या sacrifice किया? 3 units of guns. Then 4 units of guns. Then 5 and then 6. Anyone, any doubt, any confusion? इसका theoretically हम अभी read करने वाले. Have a look. क्या लिखा हुआ है? MOC का मीनिंग देखिए. MOC और MRT में बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है. डिफरेंस इतना सा है कि MRT रेशियो के फॉर्म में शो किया जाता है और MOC कॉस्ट के फॉर्म में. हैव अ लुक व्हाट इज रिटन ओवर हियर. यस पंकज, डू यू वांट टू आस्क समथिंग? मैम एक्सप्लेन MRT बैक. रिपीट इट. हां मैम. पंकज, मुझे आपका क्वेश्चन समझ में नहीं आया, आप मुझसे क्लास के बाद में पूछ लीजिएगा बेटा. हैव अ लुक. मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, व्हाट इज रिटन ओवर हियर? एमओसी रेफर्स टू द नंबर ऑफ यूनिट्स ऑफ अ कमोडिटी सेक्रीफाइस टू गेन 1 एडिशनल यूनिट ऑफ अनदर कमोडिटी. एक कमोडिटी की कितनी यूनिट्स आपने सेक्रीफाइस की फॉर गेनिंग द 1 यूनिट ऑफ अनदर कमोडिटी. Make sure everyone, it is not possible to learn the definitions. What we can do, we can understand the definition and frame it by ourselves. हमारे लिए impossible है कि हम rectification कर लें. Human being के लिए possible नहीं है. ठीक है, आप कर लेंगे तो भी first chapter तक आगे नहीं बढ़ पाएंगे. तो हमेशा आपको concept को समझना है, and then after you have to frame the definition. Opportunity cost क्या होती है? Sacrifice. आपने एक option को लेने के लिए दूसरे को कितना sacrifice किया? तो मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या है? हैव अ लुक.
नंबर ऑफ यूनिट्स ऑफ अ कमोडिटी, किसी भी कमोडिटी की यूनिट्स जिसको आपने सेक्रीफाइस किया है, क्यों सेक्रीफाइस किया है? टू गेन वन एडिशनल यूनिट. वन एडिशनल लिखना जरूरी है क्योंकि एक्स का प्रोडक्शन वन वन से इंक्रीज होगा. तो टू गेन वन एडिशनल यूनिट ऑफ अनदर कमोडिटी. पीपीसी के केस में अगर हम बात करें तो एमओसी इज ऑलवेज इंक्रीजिंग. इट मींस मोर एंड मोर यूनिट्स ऑफ अ कमोडिटी नीड टू बी सेक्रीफाइस टू गेन वन एडिशनल यूनिट ऑफ अनदर कमोडिटी. मोर ऑफ गुड वाई नीड्स टू बी सेक्रीफाइस इन ऑर्डर टू गेन वन मोर यूनिट ऑफ गुड एक्स. आई होप इट इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू. अब ये बोल रहे हैं वाई इंक्रीजिंग एमओसी ऑपरेट्स, क्यों एमओसी इंक्रीजिंग होता है. ये बोल रहे हैं आपने ये तो बता दिया दैट एमओसी इज राइजिंग, क्यों राइजिंग होता है ये भी तो बताइए. तो चलिए, हु विल रीड द पार्ट फॉर मी, हु विल रीड दिस? ओके यस फाल्गुनी. Increasing MOC operates because productivity and efficiency of factors of production decrease as they are shifted from one use to another. Let us understand this with the help of an example. Suppose an economy produces only two goods, say gun and butter. A worker is employed in production of guns because he is best suited for it. If economy decides to reduce production of guns and increase production of butter, then worker will be transferred to production of butter. However, he is not the efficient production of butter as he was in guns. As a result, his productivity in butter will be low and MOC will increase. क्या कह रहे हैं ये example को ध्यान से सुनिए. Suppose I am a worker and you are कि मुझे गन्स प्रोड्यूस करनी आती थी और नहीं आती थी तो आपने मुझे सिखा दी होगी. एंड विद टाइम आई बिकम एक्सपर्ट इन प्रोड्यूसिंग गन्स. Okay, the class got disconnected. Yes, yes, I got it. You all have raised your hands because I was not audible to you, right? I hope now I am audible to you. Lakshya, beta, am I audible? Yes, ma'am. Yes, okay, beta. Extremely sorry. This was because of poor network. Have a look. वापस से टॉपिक पे आ जाते हैं. हमने MOC का मीनिंग डिस्कस कर लिया ना. Now we are going with the meaning of MRT. अब हम MRT को discuss कर रहे हैं कि MRT क्या होता है. Have a look everyone. Sorry for the inconvenience. What is MOC? MOC is the number of units that are sacrificed, number of units of one commodity that are sacrificed for gaining one additional unit of another commodity. Now have a look. What is MRT? MRT भी वही है. But it is in terms of ratio. MOC तो number में था, MRT क्या है? Ratio के form में. It is the ratio of number of units of a commodity sacrificed to gain an additional unit of other commodity. Same to same, कुछ भी नया नहीं.
बस आपको एक वर्ड ऐड कर देना है, रेशियो. सो व्हाट इज एमआरटी? एमआरटी इज द रेशियो ऑफ नंबर ऑफ यूनिट्स ऑफ अ कमोडिटी दैट आर सैक्रिफाइस्ड टू गेन एन एडिशनल यूनिट ऑफ अनदर कमोडिटी. एन एडिशनल यूनिट जरूरी है, मैंने आपको बता दिया है ये पहले ही. कैसे निकालते हैं? यूनिट सैक्रिफाइस्ड अपॉन यूनिट गेन, या फिर यू कैन ऑल्सो राइट डेल्टा वाई अपॉन डेल्टा एक्स. शॉर्ट फॉर्म में लिख लीजिए डेल्टा वाई अपॉन डेल्टा एक्स, आगे भी बहुत सारे चैप्टर्स में यूज होने वाला है. यूनिट सैक्रिफाइस्ड अपॉन यूनिट गेन, और पीपीसी के केस में ये कैसा होता है? राइजिंग होता है. बस एग्जाम्पल हमने प्रैक्टिकली करके देख लिया है. प्रॉपर्टीज ऑफ पीपीसी वी हैव डिस्कस्ड, ये पैराग्राफ पढ़ लेते हैं. पीपीसी इज कॉनकेव को रीड कर लेते हैं बुक से. पीपीएफ इज कॉनकेव शेप बिकॉज ऑफ इंक्रीजिंग एमआरटी. एमआरटी पीपीसी का स्लोप है, ये इंक्रीजिंग है. दैट इज एक्सप्लेन करके क्या दिया? मोर एंड मोर यूनिट्स ऑफ वन कमोडिटी आर सैक्रिफाइस टू गेन एन एडिशनल यूनिट ऑफ अनदर कमोडिटी. एक की ज्यादा से ज्यादा यूनिट्स यू हैव टू सैक्रिफाइस टू गेन एन एडिशनल यूनिट ऑफ अनदर कमोडिटी. क्यों इंक्रीज हो रहा है ये देखिए. MRT increases because it is assumed that no resource is equally efficient in production of all goods. क्योंकि ये assume कर दिया गया कि मैं सारी चीजों में expert नहीं हूँ, है ना? मैं अगर maths पढ़ सकती हूँ बहुत अच्छे से तो हो सकता है मुझे economics में ज्यादा time लगेगा. मैं eco अच्छे से पढ़ सकती हूँ तो हो सकता है मुझे maths में problem आती हो. मैं super expert नहीं हूँ यहाँ पे. तो जब मुझे एक use से दूसरे use पे move करना पड़ेगा तो वहाँ पे मेरी efficiency थोड़ी सी कम हो जाएगी. This raises cost and raises MRT cost. Or you have to learn chapter number 1 up to this part. Tomorrow we are going to discuss whether an economy always operates on PPF or not. We will. So have a nice day everyone. Recall the topics, enjoy yourself and make sure stay safe and stay healthy. See you tomorrow.